दोस्तों यहाँ बूढ़ी माँ घर में जाती हैं और बाहर चप्पल उतार देती हैं, तो इतने में बच्चे आते हैं, वो बच्चे चप्पल काटने लगते हैं। देखिए कैसे चप्पल काट देते हैं, ये फिर चले जाते हैं। तो इतने में बूढ़ी माँ बाहर आती है जाने के लिए, फिर रोने लगती हैं। तो इतने में बेटा आता है, बेटा देखा नहीं आता, बेटा चप्पल बनाने लगता है। फिर देखिए कटिंग करते हैं, कटिंग करने के बाद फिर इसकी फिनिशिंग करते हैं। अगर आप अपनी माँ से प्यार करते हैं तो हमारी वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। देखिए क्या शानदार चप्पल बनाने लगता है बेटा। फिर देखिए इसमें सोल लगाता है, फिर देखिए इसका पट्टा लगाता है, फिर देखिए क्या शानदार कलाकारी से क्या चप्पल तैयार हो जाती है। फिर देखिए माँ को ले जाके दे देता है, माँ खुश हो जाती है और माँ पहन के चलने लगती है।